यशु फटाफट यशु बराबर से कौन मस्ती कर रहा है यार? अबे रस्सी फेंक, अबे कौन सी रस्सी पकड़ूं? अरे वही पकड़ जो मैंने पकड़ी है। अबे साले कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। साला तुमको पागल कुत्ते का देखो बेटा, इसको बोलते हैं बम। अबे दादा, पहले इसका बम फोड़ के देखते तो कितनी आवाज करता, फिर उसके बाद मेरा बम फोड़ के देखेंगे कि ये कैसा धमाका करता। हाँ दादा सही बोला, पहले उसका बम फोड़ेंगे। हाँ देखना कैसा धमाका आएगा। अब भी फोड़ता मैं। दादा रूस निकल गए। और भाई कैसा है? हैप्पी दिवाली। कौन सी गाली? गाली नहीं भाई, हैप्पी दिवाली। अबे कौन सी गाली? अबे हैप्पी दिवाली। तेरा बाप मवाली। मैंने कभी बोला मवाली? अच्छा हैप्पी दिवाली। हाँ हैप्पी दिवाली, हैप्पी दिवाली। अच्छा छोड़, ये बता कैसा है? पैसा नहीं है भाई, पैसे के लिए फोन मत करो यार। अबे मैं पूछ रहा हूँ कैसा है? बोल रहा हूँ पैसा नहीं है। जब देखो यार पैसे के लिए फोन करते रहते हो तुम लोग। अरे यार छोड़, जाने दे। मेरे को ये बता, दीदी घर गई? बीवी मर गई? अबे बीवी मर गई नहीं, दीदी घर गई। वही पूछ रहा हूँ, बीवी मर गई? मैंने कभी बोला यार बीवी मर गई? मैं बोल रहा हूँ दीदी घर गई। अरे लेकिन ऐसे कैसे मर गई भाई? कैसे मर गई बीवी तुम्हारी? अबे बहरे बहरे। अच्छा ठहरे ठहरे मर गई। ठहरे नहीं, बहरे साले। गहरे नाले में मर गई। कमाल की बीवी थी तुम्हारी, कभी ठहरे ठहरे मरती है, कभी गहरे नाले में मरती है। अरे यार जा तू झाटू। अरे मेरी बात तो सुन ले, तू मुंह में ले। अबे कान के अंधे, तेरी गांड में 4 डंडे। तू रख साले। तेरे डंडे काले। निकलो विश करने के लिए फोन किया। अरे मैं भी तो वही बोल रहा हूँ, मैं दिवाली विश करने के लिए फोन किया था भाई। हैप्पी दिवाली। तेरा बाप वाली साला रख फोन। होली हैप्पी होली। अबे दिवाली है, चल हट। पॉपी बॉस कमान। दिवाळी आली, मोठी स्नानाची वेळ झाली। भाई ये देखो रॉकेट। ये लो, एक तुम उड़ाना, एक हम उड़ाएंगे। ये उड़ता है? हाँ हाँ। अबे ये क्या कर रहा है? भाई ये तो उड़ ही नहीं रहा। अबे साले, ये ऐसे थोड़ी ना उड़ता है। देखो हम उड़ाते हैं। ये देखो अभी हम उड़ाते हैं, सीधे ऊपर जाएगा और एरोप्लेन को टक्कर मारेगा। यस। अरे भाई ये तो उड़ ही नहीं रहा। ये एक सेकेंड, ये लो पकड़ो, अगर पक्का उड़ेगा।
अबे रॉकेट के साथ वो भी चला गया बे। हाँ ना दादा, मेरे को भी नहीं दिख रहा हो। अरे मेरे बाप रे, अबे रोको रे इसको। अबे रॉकेट के साथ नहीं उड़ रहे, अब कोई तो बचाओ रे। दादा अभी तक आया नहीं है वहाँ, लगता है चीन के बॉर्डर पे जाके गिर